महाराष्ट्र में जो एलडीओ के एग्जाम के लिए बम्पर वैकेंसीज अनाउंस हुई है, उसके चलते कुछ एलडीओ एस्पिरेंट्स को लग रहा है कि स्क्रीनिंग एग्जाम शायद ना ही हो और डायरेक्ट इंटरव्यू में ही उन्हें बुलाया जाएगा। ये आज के डेट में गारंटी के साथ कोई भी नहीं बता सकता है, लेकिन मान लीजिए ऐसा होता भी है और अगर आपको लगता है कि इंटरव्यू में क्वेश्चंस सिर्फ वेटनरी सिलेबस से पूछे जाएंगे तो बहुत बड़े डिजास्टर की ओर बढ़ रहे हैं आप, स्पेशली तब जब पिछले 2 डेकेड्स की सबसे बड़ी डेवलपमेंट्स हो रही है इंडिया और हमारे नेबरहुड में। तो इंटरव्यूअर्स के ये हमेशा से फेवरेट एरियाज रहे हैं। लेकिन सॉल्यूशन सिंपल है, स्पेशली एमपीएससी एलडीओ के लिए जीके की क्लासेस शुरू हो चुकी है और वहां एग्जाम प्लस इंटरव्यू दोनों के लिए हाईली प्रोबेबल ऐसे सारे टॉपिक्स, सारे डेवलपमेंट्स को बहुत ही आसान भाषा में बढ़िया से नोट्स के साथ कवर किया जा रहा है, वो भी सिर्फ 5000 से स्टार्ट होने वाली हमारी क्लासेस से। तो अगर आप इस ही अटेम्प्ट में अपना सिलेक्शन इंश्योर करना चाहते हैं तो बिल्कुल टाइम ना वेस्ट करते हुए अभी के अभी नीचे दिए गए नंबर से जुड़ जाइए।